पर आप लोग कॉर्नर पर देख पा रहे होंगे 374 वर्ड आए हैं 10 मिनट के अंदर, और हमें हेड कांस्टेबल में टाइपिंग की ज़रूरत पड़ती है 350 वर्ड इंग्लिश में। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बीएसएफ हेड कांस्टेबल सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल का टाइपिंग टेस्ट लगाने वाले हैं। तो हम देखेंगे टाइपिंग टेस्ट लगा के कितनी स्पीड आती है। तो फिलहाल मेरे पास टाइपिंग की 2 बुक रखी हुई हैं। हम फिलहाल बुक से नहीं लगाएंगे, हमारे पास एक बुक पड़ी हुई है जो साइंस की बुक है, इससे हम लगाने वाले हैं टेस्ट। तो यहाँ पर स्टॉप वॉच भी आप लोगों को अभी हम लगा के दिखाएंगे। ये रहा हमारा फ़ोन दूसरा है, इसमें देख सकते हैं स्टॉप वॉच लगा के अभी दिखाएंगे कि हमारी 30 या 35 वर्ड आती है इंग्लिश में या नहीं आती है। तो स्टार्ट करते हैं, वीडियो पूरा देखें, किस प्रकार से आप लोगों को करना है वो भी हम बताएंगे। तो यहाँ पर करने वाले हैं जो टाइपिंग कर रहे हैं एमएस वर्ड में कर रहे हैं और इंग्लिश में करेंगे। ये हमारा स्टॉप वॉच चालू हो गया है। रिकॉर्डिंग को कहीं कहीं पर हम पॉज कर दे रहे हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, कैमरे से बना रहे हैं। तो टाइम आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर टाइम हो गया है 6:42, यानी कि 6 मिनट 42 सेकंड 45 हो चुका है। यहाँ पर कितने वर्ड छप चुके हैं? तो यहाँ पर 253 वर्ड छप चुके हैं। और हमारे पास जो टाइपिंग की बुक पड़ी हैं इनसे इसलिए टाइप नहीं कर रहे हैं क्योंकि इनके जो पैराग्राफ हैं पहले से सब टाइप कर चुके हैं, इसमें स्पीड कुछ ज़्यादा आती इसलिए इससे कर रहे हैं। जो हमारे पास एक साइंस की इंग्लिश की किताब पड़ी थी उसी से कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो टाइम ख़त्म होने वाला है गाइज, टाइम हो गया है 9:30। और यहाँ पर टाइम देख लेते हैं कितने वर्ड छपे हैं। 9:30 हो गया है, तो अब यहाँ पर वर्ड देख लेते हैं कितने छपे हैं। तो अब हमारा टाइम अप होने वाला है, देख सकते हो टाइम अप होने वाला 9:50-51 हो गया। 10 पर क्लोज कर देंगे इसे, तो 9:57 हो गया है, हो गया 10 अप। पर आप लोग कॉर्नर पर देख पा रहे होंगे 374 वर्ड आए हैं 10 मिनट के अंदर, और हमें हेड कांस्टेबल में टाइपिंग की ज़रूरत पड़ती है 350 वर्ड इंग्लिश में। तो ये रहा पैराग्राफ, और जो पैराग्राफ छपा हुआ बिल्कुल ये वो साइंस की बुक है इससे छापा है, देख सकते हो गाइज। तो इस प्रकार से आपको टाइपिंग करनी है। आपको टाइपिंग रिलेटेड कोई क्वेश्चन वगैरह पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। आप कितने दिन में कंप्लीट कर पाओगे, कंप्लीट जानकारी आप लोगों को देंगे।